सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा लेटेस्ट अपडेट के लिए। हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मेरा नाम है शेषनाथ जयसवाल और आप देख रहे हैं आपका यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अपने फ़ोन पे वीडियो कॉलिंग कैसे लगाएं। जी हाँ, आप अपने फ़ोन पे वीडियो कॉलिंग लगा सकते हो, भी बहुत बड़ी आसानी से, मतलब बहुत आसानी से। तो इसीलिए वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो सेट करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। ये देखिए, और इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे चुका, तो आप वहाँ से आकर डाउनलोड कर सकते हैं और डायरेक्ट प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इसको ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन आ चुका है। ये आपसे पहले ओपन करते ही आपको आपका मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा और कुछ सेटिंग अलाउ करना पड़ेगा, तो कुछ आपका ऐसा आ जाएगा। ये मैंने पहले से कर चुका हूँ। तो आपको जो कैटेगरी है यहाँ पे देख सकते हैं, बंगाली, इंडियन प्रीमियर लीग, माय वीडियो। हम पॉपुलर म्यूज़िक पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ सेट वीडियो, इस पर क्लिक करेंगे। उसका देखिए टेस्ट कॉल, इस पर क्लिक करेंगे और ये देखिए आपको अगर कोई भी फ़ोन करेगा तो ऐसे ही आएगा वीडियो कॉलिंग। आप यहाँ से उठा सकते हैं और यहाँ से कैंसिल भी कर सकते हैं। तो वीडियो कैसे लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं हम अगले वीडियो में।